दोस्तों आप सभी को इस वीडियो में वेलकम कहता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत होंगे। मैं हूं आपका दोस्त शुएब अहमद और आप लोग देख रहे हैं आप लोग का अपना चैनल डिजिटल शुएब। आप सभी को इस चैनल पर वेलकम कहता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ काइनमास्टर के 3 बेसिक इफेक्ट के बारे में कि ये 3 बेसिक इफेक्ट कब यूज़ होता है और क्या क्या पे आपने यूज़ करना है और किस तरीके से यूज़ करना है। जो कि ये 3 इफेक्ट मैं खुद अपने हर वीडियो में यूज़ करता हूँ, लेकिन बाज़ ऐसी इफेक्ट है जो वीडियो में यूज़ नहीं होते और वो आपने कौन सी वीडियो में यूज़ करना है इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ पे ये इफेक्ट और कौन सी वीडियो में यूज़ करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन दबाएं ताकि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिल सके और आप लोग उससे फ़ायदा उठा सकें। तो मैं काइनमास्टर ऐप को ओपन करता हूँ। काइनमास्टर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और आप प्ले स्टोर से भी इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो यूट्यूब के लिए किस तरीके से एडिट करना है और कौन सी इफेक्ट आपने इसमें यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इसको प्ले कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए। और आप लोग देख रहे हैं आप लोग का अपना चैनल डिजिटल शुएब। आप सभी को इस चैनल पर वेलकम करता हूँ। उम्मीद तो इसकी जो साउंड है वो कुछ मुख्तलिफ किस्म के आ रहा है, सही तरीके से ये साउंड जो है वो नहीं आ रहा है। तो आपने क्या करना है, इसी पर क्लिक करना है वीडियो पे। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है साउंड का, आपने इसी पर क्लिक करना है। इसको ऑटो वॉल्यूम पर सेलेक्ट कर लेना है और इसको 150 तक लेके जाना है। जैसे कि यहाँ पे मैं लेके जाता हूँ, फिर बैक आता हूँ। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करता हूँ। फिर यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बताऊँगा रिवर्ब के बारे में आपको बताऊंगा कि ये रिवर्ब के ऑप्शन कहाँ पे आपने यूज़ करना है। रिवर्ब के ऑप्शन आपने तब यूज़ करना है जब आप अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के वीडियो को एडिट करना है, उसकी साउंड को आपने एडिट करना है। तो इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद पे आपको मुख्तलिफ किस्म के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। अगर आप माइक के बगैर वीडियो एडिट करते हैं तो आपने यहाँ पे स्टूडियो पे सेलेक्ट करना है। तो आपकी जो साउंड है वो स्टूडियो की तरह साफ सुथरा आप लोग जो व्यूअर्स है उसमें आए। अगर आप लोग माइक के बगैर वीडियो एडिट करते हैं तो आपने स्टूडियो पर सेलेक्ट करने, फिर आपकी जो आवाज़ है वो साफ सुथरा लोगों तक पहुंच जाएगा। तो मैं स्टूडियो पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, माइक के बगैर वीडियो में एडिट करता हूँ। दोस्तों मैं आपका दोस्त आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपका जो आवाज़ है वो चेंज हो चुके हैं। बहुत ही ज़बरदस्त आवाज़ सुनाई दे रहा है यहाँ पे। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे दूसरी जो इफेक्ट है उसके बारे में। वॉल्यूम इनवेलप जो है उसके बारे में बात कर लेते हैं। वॉल्यूम इनवेलप जो ऑप्शन है ये आपने तब यूज़ करना है आप जब कोई भी पोइट्री वगैरह पढ़ते हैं और उसको जो लास्ट में आपने कभी भी देखा होगा, जो भी पोइट्री वगैरह वाला होते हैं तो वो जब पढ़ते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे पढ़ता हूँ उसकी लब और वफा की कसम, और लास्ट में जो है वो आवाज़ स्लो हो जाता है। फिर जब दूसरा बंद स्टार्ट होता है तो फिर आवाज़ तेज़ हो जाता है। वो किस तरीके से आपने यहाँ पे ऐड करना है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे मैं वॉल्यूम इमेल पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं वो बताऊँगा कि आपने कैसे पोइट्री को एडिट करना है। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले एक जो मैंने शेयर पढ़ा है उसको मैं थोड़ा इस तरीके से लास्ट में जाऊँगा और यहाँ पे आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और इसकी जो आवाज़ है वो स्लो कर देना, स्लो इस तरीके से। फिर आपने आगे जाना है, फिर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, दूसरे बटन शुरू करना है, फिर उसको आपने ऊपर लेके जाना है। इस तरीके से जितने वीडियो है आपकी उसमें सबको इस तरीके से एडिट करना है। फिर प्लस के आइकन पर क्लिक करके मैं नीचे कर लेता हूँ इसकी साउंड को, दोबारा प्लस के आइकन पर आगे लेके जाता हूँ, ऊपर कर लेता हूँ साउंड इफेक्ट और फिर स्क्रीन पर क्लिक करके वीडियो पर क्लिक करके नीचे कर लेता हूँ। और आपको यहाँ पे मैं सब कुछ अभी प्ले करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से एडिट हो चुके हैं। दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त शुएब अहमद और आप लोग देख रहे हैं आप लोग का अपना चैनल डिजिटल शुएब। आप सभी को इस चैनल पर वेलकम। आपने देखा कि यहाँ पे जो आवाज़ है वो स्लो होता जा रहा है लास्ट में और फिर तेज होता जा रहा है। मैं दोबारा आपको यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ इनवेल पे, इसको कुछ सही तरीके से एडिट कर लेता हूँ, 0 पर कर लेता हूँ और फिर इसको 100 पर कर लेता हूँ। आपने फुल लेके जाना है 0 और 100। तो फिर दोबारा प्ले कर देते हैं। दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त शुएब अहमद और आप लोग देख रहे हैं आप लोग का अपना चैनल डिजिटल शुएब। आपने देखा है कि लास्ट में वो बहुत ही स्लो होता जा रहा है। इस तरीके से आपकी जो पोइट्री का बंड है वो इस तरीके से स्लो होता जाएगा और दोबारा आपने
दूसरी बंद जब स्टार्ट करना होगा तो उसके मुताबिक आपका जो वॉइस जो सॉरी वॉल्यूम पे वो एडिट करना। दोबारा आपने जब दूसरी बंद शुरू करें तो आपने सही तरीके से तेज आवाज देना है, जिस तरह के ऐप पे प्ले करता हूँ। दोबारा आप सभी को इस चैनल पर वेलकम की, तो उम्मीद हो तक आप होंगे। लास्ट में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला है कि आपने लास्ट में देखें कि वो आवाज इस तरीके से स्लो होते जा रहे हैं। तो आपने कोई भी पोर्ट्रेट एडिट करना है तो इन वेल पे जाके आप इस तरीके से एडिट कर सकते हो। तो मैं इसको फिलहाल कैंसिल कर लेता हूँ। यहाँ पे फिर बात कर लेते हैं वॉइस चेंजर के, लेकिन यहाँ पे मैं सबको कैंसिल कर लेता हूँ। तो दोबारा वीडियो पर क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे वॉइस चेंजर पाते हैं। वॉइस चेंजर पर आप अपनी आवाज़ जो है वो बिल्कुल चेंज कर सकते हैं मुख्तलिफ आवाज़ों में। जिस तरह पे मैं कोई प्ले करता हूँ आपको मुख्तलिफ किस्म का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पे आप यहाँ पे इसको इस तरीके से इफेक्ट देख सकते हैं, अपनी आवाज़ जो है वो मुख्तलिफ आवाज़ों में चेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को आपने ज़रूर लाइक करना है। तो दूसरे वीडियो में